सोचिए कि आप एक एरोप्लेन में सफर कर रहे हो और अचानक से आपको पता चले कि उस प्लेन को एक पायलट नहीं बल्कि एक 15 साल का बच्चा उड़ा रहा है। ये किसी मूवी की स्टोरी नहीं बल्कि एक सच्ची घटना। जानते हैं इसके बारे में? इससे पहले चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एक्चुअली 1994 में रशियन एयरलाइंस फ्लाइट 593 का एक एयरबस प्लेन था। इस प्लेन में उस समय 75 पैसेंजर्स थे। ये प्लेन मॉस्को से हांगकांग जाना था। 75 पैसेंजर्स में से प्लेन के पायलट के 2 बच्चे भी थे। जब ये प्लेन 33,000 फीट की हाइट पर उड़ रहा था तब उस प्लेन के पायलट ने अपने 15 साल के बच्चे को प्लेन उड़ाने को दे दिया। उस बच्चे ने रात के अंधेरे में प्लेन को 90 डिग्री तक मोड़ दिया और पायलट ने प्लेन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। फिर अचानक से पायलट को प्लेन के मुड़ने का एहसास हुआ, लेकिन फिर प्लेन के पायलट प्लेन को कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं कर पाए।